रखिएगा, एकदम क्लीन लो रखिएगा। बस हाँ, ये पकता है, सारी चीज़ों का अर्क तेल में अच्छे से उतर जाए और हमारा तेल भी अच्छे से पक जाए। अब ये ना औषधि बनेगा। देखिए लगातार पक रहा है, इसको लगातार चलाते हुए आप पका लीजिए। लहसुन भी हमारा कलर चेंज हो गया है और बहुत बढ़िया से इसमें महक आ रही है। इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे, उसके बाद एक साफ जार कंटेनर में इसको ट्रांसफर करेंगे। मेरी रिमाइंड रखिए, जो इसमें लहसुन है, जवाइन है, इनको हमें फेंकना नहीं है। मैं आपको चीज़ बताती हूँ, जब आप इसको छान के स्टेन करके निकालेंगे ना जार में, जो लहसुन है, जब बच्चे को अपनी मालिश करिएगा तेल निकाल के, तो ये लहसुन बच्चे के नाखून, पैर के नाखून, हाथ के नाखून, नाभि में इसको रगड़ने से बच्चे मतलब सर्दी नहीं लगती है, जो बैक्टीरिया होते हैं ना वो भी दूर हो जाते हैं। तो इनको आप फेंकेंगे नहीं। देखिए मेरे पास एक छन्नी है, ये मैं छान लें और एक साफ कंटेनर में स्टोर करके रख लीजिए। ये तेल मेरा 1 से 2 महीने आराम से चलेगा। और बच्चों को ठंडी में बहुत मतलब हीटर या आग गर्म चीज़ों के सामने ही मालिश करें। देखिए लहसुन में काफ़ी तेल पी रखा हुआ, मसलेंगे तो उसमें तेल निकलेगा। तो इन चीज़ों को हमें फेंकना नहीं है। जब हम बच्चे को मालिश करें तो उनके नाखून, हाथों पैरों में, हाथ पैरों के तलवे में रब कर दीजिएगा। अगर आपको आज की ये औषधि समझ में आई हो, पसंद आई हो, मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें और कमेंट और लाइक करके जरूर बताएं कि आपको इस तेल के बारे में पता है। ये बहुत ही आयुर्वेदिक, ऑर्गेनिक और चमत्कारी तेल है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।